नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। आईपीएल 2021 का फाइनल मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच आज दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में शाम 7:30 बजे से खेला जाएगा। उससे पहले दोनों टीमें प्रैक्टिस में जुटी हुई हैं और आज के मैच में कोई भी टीम हारना नहीं चाहती है। वहीं मैच से पहले चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी हेलीकॉप्टर शॉट लगाते हुए दिखे। आपको बता दें कि कप्तान महेंद्र सिंह धोनी पुराने अंदाज में दिखाई दिए। वो नेट प्रैक्टिस के दौरान जमकर हेलीकॉप्टर शॉट उड़ा रहे हैं। चेन्नई के ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर यह वीडियो शेयर किया गया है, जिसमें धोनी के अलावा सुरेश रैना, ऋतुराज गायकवाड़ और बड़े खिलाड़ी जो चेन्नई सुपर किंग्स के और हैं, रॉबिन उथप्पा और भी जो खिलाड़ी हैं वो सब कोई दिख रहे हैं। आपको बता दें कि आज के मुकाबले में चेन्नई सुपर किंग्स महेंद्र सिंह धोनी से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें कर रही होगी। ना सिर्फ उनकी कप्तानी, विकेट कीपिंग, इसके अलावा उनकी बल्लेबाजी से भी बहुत ज़्यादा उम्मीदें चेन्नई सुपर किंग्स की टीम कर रही होगी। आप सबको पता होगा कि दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ क्वालिफायर 1 में जिस तरीके से महेंद्र सिंह धोनी ने आकर 6 गेंदों में ताबड़तोड़ 18 रनों की पारी खेलकर टीम को फाइनल तक पहुँचाया था, तो आज एक बार फिर से फैंस यही चाह रहे होंगे कि धोनी के बल्ले से हेलीकॉप्टर शॉट निकले और छक्के के साथ चेन्नई सुपर किंग्स फाइनल मुकाबले को जीते। फिलहाल आप ये वीडियो देखिए और इसमें महेंद्र सिंह धोनी का वो हेलीकॉप्टर 6 भी देखिए।